بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین، ایک نئے ولاگ کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ اور ناظرین، میرے ساتھ آج موجود ہیں اسد علی تور اور سہیل رشید صاحب۔ ان دونوں کو جو زحمت دی ہے، اس کا بنیادی مقصد ہے آج کی ایک بڑی ڈیولپمنٹ کو ڈسکس کرنا۔ آج آپ کو معلوم ہے جمعرات کا دن ہے، اور ہر جمعرات کو سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کے تحت قائم کمیٹی، یعنی تین رکنی کمیٹی جس کی سربراہی چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کرتے ہیں، اس میں جسٹس منصور علی شاہ اور جسٹس منیب اختر شامل ہوتے ہیں، اس کا اجلاس ہوتا ہے۔ اور بہت سے لوگ یہ بات کہہ رہے ہیں کہ آج بھی اجلاس ہوگا، اور گزشتہ روز جو پاکستان تحریک انصاف نے درخواست دائر کی ہے اس ترمیم کو چیلنج کرتے ہوئے جو ابھی قانون میں کی گئی ہے، الیکشن ایکٹ، وہ جو درخواست ہے اس کو سماعت کے لیے مقرر کیا جا سکتا ہے، اور آج کا جو دن ہے وہ کافی زیادہ اہم ہے۔ پہلے سہیل رشید صاحب، ذرا آپ مجھے بتائیں، کیونکہ میری تو اطلاعات یہ ہیں کہ ابھی تک وہ میٹنگ جو ہے وہ اسکیجولڈ ہی نہیں ہے، شیڈیول نہیں کی گئی وہ میٹنگ کیا ہونی ہے یا نہیں، گو کہ یہ پریکٹس ہے، لیکن اگر کوئی مقدمہ نہ ہو یا کوئی معاملہ نہ ہو اہم، تو بتایا یہ جا رہا ہے کہ میٹنگ نہیں بھی ہوتی، اور اگر کوئی چیز آ جائے تو ہو بھی سکتی ہے یا واٹس ایپ پر بھی رابطے ہو جاتے ہیں۔ ہاں، آج کل آپ نے جیسے پورا بتا دیا کہ واٹس ایپ پر بھی رابطے ہو جاتے ہیں، اور واٹس ایپ گروپ بھی پھر ہوگا، پھر واٹس ایپ گروپ میں ایجنڈا رکھ دیا جاتا ہوگا، اس پہ رائے لے لی جاتی ہوگی ون بائی ون، یا کوئی اگر کوئی امپورٹنٹ چیز ہے تو پھر تو بہت زیادہ رابطے ہوتے ہوں گے۔ تو پھر تو میرا خیال ہے یہ تھرسڈے کا ویٹ بھی نہیں کرنا چاہیے، پھر تو جب جیسی چیز آتی ہوگی تو وہاں پہ چلتی ہوگی، ٹھیک ہے۔ اگر یہ رابطے اس طرح ہو جاتے ہیں واٹس ایپ پہ سرکولیشن سے، تو اٹ مینس کہ کوئی مکمل انکار تو نہیں ہے کہ آج میٹنگ ہوگی ہی نہیں، ہو سکتا ہے بات اتنی پڑے کہ پھر کہیں جی بیٹھ کے ڈسکس کر لیتے ہیں اور اس کے بعد یہ چیزیں آ بھی جائیں۔ لیکن اس سے پہلے جو اہم چیز ہے، جو پچھلے کچھ دن سے جس کو آپ اگنور کر رہے ہیں، وہ یہ ہے کہ میٹنگ میں کیا ہوتا ہے، یہ سیکنڈری چیز ہے۔ میٹنگ کے سامنے ایجنڈا کیا ہوگا، وہ ایجنڈا کون بنا رہے ہیں، اس ایجنڈے میں کون سی چیز آئے گی یا نہیں آئے گی۔ اس میں جون 2022 کے فیصلے کے خلاف ایک نظر ثانی 63A والے کی لگی ہوگی، اور اس کے ساتھ ایجنڈے میں رکھی ہوگی 12 جولائی 2024 والے فیصلے کے خلاف، بیچ میں جنوری 2024 کا جو 13 جنوری کا فیصلہ ہے اس کی نظر ثانی مس ہوگی۔ تو یہ ایجنڈا جو ہے نا، یہ کون ترتیب دیتا ہے کہ یہ کیسے پک ہوتا ہے چیزیں کہ جی کون سی آئے گی؟ ہونا تو یہ چاہیے کہ 2022 کی اگر ایک نظر ثانی جون جولائی کی لگی تھی، تو اس کے بعد ترتیب سے چلتے، اور پھر پہلے نمبر تو 13 جنوری والے کا تھا نا کہ 12 جولائی والے کا تھا، جس کا اوپن کورٹ میں پہ ڈسکشن ہوتی رہی ہے، کہا جاتا رہا کہ اس کو ساتھ سن لیں، ایک جج نے جسٹس ارون اللہ نے نوٹ بھی لکھا اضافی کہ اس کیس کو اس کے ساتھ سن لینا چاہیے، باقی ججز نے بھی پوائنٹ آؤٹ کیا کہ وہ کیوں نہ اس کے ساتھ سنی جائے، نظر ثانی آئی ہوئی یا پھر نظر ثانی کی ارلی ہیئرنگ کی درخواست بھی آئی، تو اس کے باوجود وہ نہیں لگا بلے والا فیصلہ۔ تو اس کے بعد آپ نے دیکھا، وہ بات کہنے کا مقصد یہ ہے کہ وہ پس منظر بیان کرنا کہ ایجنڈا امپورٹنٹ ہے، میٹنگ آج ہوگی یا نہیں، اس میں ایجنڈے پہ کیا، جو مزید الیکشن کمیشن کی پٹیشن آئی ہے کہ نظر ثانی کریں، اس کو دوبارہ رکھا جاتا ہے یا کہا جاتا ہے کہ نہیں جی یہ تو ڈیسائیڈ ہو چکا ہے نا کہ اب موسم گرما کی تعطیلات کے بعد ہی میجورٹی میں یہ بات کر رہا ہوں نا۔ اچھا، اس کے بعد پھر پی ٹی آئی آئی ہوئی ہے الیکشن ایکٹ والے معاملے پر، یا اس کو ابجیکشن تو ابھی نہیں لگا نا کوئی، نہیں میری اطلاعات کے مطابق، ہاں تو وہ پٹیشن اگر موجود ہے تو اس کو بھی دیکھا جاتا ہے، یعنی اس کی ارجنسی کے تحت جی یہ ایک مخصوص نجستوں کا فیصلہ غیر مصر کرنے والا معاملہ ہے، تو ایجنڈے پہ اگر آ گئی تو پھر دلچسپ بات یہ ہوگی، کیونکہ اس فیصلے کو دینے والے 2 ججز کمیٹی کے ممبر ہیں، ان 8 ججز میں جو شامل ہیں جسٹس منیب اختر اور جسٹس منصور علی شاہ۔ لیکن اس سے پہلے یہ ضروری ہے دیکھنا کہ ایجنڈا میٹنگ کا کیا ہے، اس پہ ہے یا نہیں۔ اسد علی تور صاحب، آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ جو ایک انتہائی اہم معاملہ ہے، بہت سے لوگ یہ سمجھتے ہیں، کل متی اللہ جان صاحب بھی یہاں پر موجود تھے، ان کا بھی یہی کہنا ہے کہ ٹائمنگ جو ہے وہ بڑی امپورٹنٹ ہے، یہ جو آج درخواست آئی ہے گزشتہ روز پی ٹی آئی کی طرف سے، کیونکہ ابھی صدر کے دستخط بھی نہیں ہوئے، اور بہت سے لوگ کہہ رہے ہیں کہ کیوں کر نہیں ہوئے، اس کی بھی کچھ تھیوریز بتائی جا رہی ہیں، 14 دن کا وقت ہے، شاید سپریم کورٹ کو یہ کہا جا رہا ہے کہ اجے بھی ریویو فکس کر دو۔ اور اب آپ مجھے یہ بتائیں کہ آج کی جو میٹنگ ہے لیٹ سے اگر ہو جاتی ہے، تو کیا یہ مقدمہ آپ کو سماعت کے لیے مقرر ہوتا نظر آ رہا ہے؟ میں بینچ کی تشکیل کے پر بعد میں ہوں۔ دیکھیں، اگر یہ آج میٹنگ ہوتی ہے، اس میں یقیناً یہ بھی دیکھنے والا ہوگا کہ کیا یہ پٹیشن رکھی بھی جاتی ہے اس کے آگے، کمیٹی کے آگے، کیونکہ ایک پٹیشن کو نمبر لگنا بھی ضروری ہے۔ جب حکومت کا جو نون لیگ کا ریویو دائر ہوا تھا، تو فوری طور پر اس کو نمبر لگوایا گیا تھا، کیونکہ وہ ایجنڈا میں رکھنی تھی، اور اگر آپ کو یاد ہو وہ ایجنڈا میں ایجنڈا نمبر 1 تھی اس دن۔ ہمارے پاس فائلنگ کی خبر بعد میں آئی تھی، نمبر لگنے کے پہلے آئی تھی۔ جی ٹھیک ہے، تو یہاں پر کیا آپ لوگوں کے پاس ابھی تک نمبر لگنے کی خبر آئی ہے؟ اگر نمبر ہی نہیں لگا تو پھر ایجنڈے میں ہی نہیں رکھی رہے گی۔ ٹھیک ہے، تو بڑے طریقے ہیں اس کو پلے آؤٹ کرنے کے، کہ اس کو باہر ہی رکھا جائے، اس کو کمیٹی کے سامنے لایا ہی نہ جائے، تاکہ فکس کی کرنے کی بات ہی نہ آئے۔ لیکن اب دیکھنے والا ہے وہاں پر جو 2 ججز ہیں، کیا وہ مانگ سکتے ہیں کہ کوئی اس قسم کی دائر ہوئی ہے؟ اگر دائر ہوئی ہے تو لائے، تو یہ بڑا ایک ٹرکی معاملہ ہے۔
लेकिन अगर ये एजेंडे पे रखी जाती है तो फिर गालिब इम्कान है ये फिक्स हो जाएगी। क्यों? क्योंकि देखें, ये अगेन वो जो मती भाई ने बात की, ये टाइमिंग की बात है। अगर ये पिटीशन नहीं फिक्स होती टाइमली और उस तुरंत वो कानून बन जाता है, और कानून बनने के बाद अगर इलेक्शन कमीशन, जिसने कल अपनी पिटीशन में ये हिंट दे दिया है कि वो 41 सीटों के अगर तमाम के एफिडेविट ना आए तो उनकी जो बनती होंगी मखसूस नशिस्तें वो किधर जाएंगी, वो इसी कानून के ऊपर फिर खेलेंगे। ठीक है, वो कहेंगे आपने हमें जवाब दिया नहीं रहनवाई के लिए, लेकिन ये इस कानून साजी से हमें जवाब मिल गया है, तो ये 41 के जो मखसूस नशिस्तें हैं ये जा रही हैं असद अली तूर के पास, जिसकी बनती नहीं थी। ठीक है, तो वो उस लिहाज से इसका फिक्स होना बहुत जरूरी है। लेकिन अब ये देखने वाला है कि जारी बात है स्टेक्स बहुत हाई हैं। ठीक है, यहाँ पे कमेटी में सिर्फ दो जजेस के स्टेक्स नहीं, जो चेयरमैन है उसके स्टेक्स भी बहुत हाई हैं। ठीक है, तो वो और वो बड़े कंसिस्टेंट हैं अपने वो जैसे कहते हैं ना वो नुक्ता नजर को लेकर, या आप अगर उसको मुफादात कहने चाहें तो मुफादात को लेकर। ठीक है, तो वो अब देखने वाला है। रजिस्ट्रार तो उनको जवाब दे हैं, और रजिस्ट्रार जिस किस्म के मिनट्स ऑफ मीटिंग भी रिप्रोड्यूस करती हैं, उसके ऊपर तो कल आपने देख लिया, उसके ऊपर हम थोड़ी देर के बाद आएंगे। फिर ये बताइएगा दोनों हजरात से ये सवाल है कि आया आज अगर ये दरख्वास्त चले लट से समाअत के लिए, ये मामला आ जाता है सॉरी कमेटी में आता है और कमेटी इसको डिसाइड भी कर लेती है, तो क्या बेंच की जो तश्कील है वो ज्यादा इम्पोर्टेंट नहीं है? और क्या आपको लगता है कि चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा साहब को इस बेंच में शामिल होना चाहिए जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इस दरख्वास्त को सुनेंगे? क्योंकि बहुत सी एतराज़ात तो चलें ठीक है, उसको तो बहुत से लोग समझते हैं कि वो गैर ज़रूरी है, एक दरख्वास्त जो इमरान खान साहब ने दायर की है उसका कोई ताल्लुक नहीं बनता, मगर क्या आज पहली दफ़ा ये हो सकता है कि दो अक्सरीती जजेस चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा को किसी मुकदमे की समाअत से रोक दें और कहें कि आप इस बेंच पर ना बैठें? देखें, वो उन्होंने पिछले दो कमेटी मीटिंग्स में चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा को उन्होंने अपोज किया है, तो ये नहीं आप कह सकते कि वो आज अपोज नहीं करेंगे, वो आज भी कर सकते हैं। लेकिन अगर आप कह रहे हैं कि चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा को इस केस में बैठना चाहिए कि नहीं, तो अगर फिर माजरत के साथ अगर हमारा ये मेरिट है तो फिर दूसरे दो जजेस को भी नहीं बैठना चाहिए, क्योंकि उन्हीं के फैसले के मुतालिक ये है ना कानून आया, फिर तो उनको भी नहीं बैठना चाहिए। फिर ये इस 13 रुकनी बेंच से बाहर के जो जजेस हैं उनका नहीं, वो फिर देखे क्या करें, या तो फिर आपको वो करना होगा। अगर आप कहते हैं कि नहीं वो फिर प्रिंसिपल नहीं हमने अप्लाई करना, तो फिर चीफ जस्टिस भी बैठ सकते हैं इस बेंच के अंदर। लेकिन मैं फिर कहूंगा कि ये बेंच फौरी तौर पे तश्कील पाना चाहिए, और इस बेंच के ऊपर ये केस, क्योंकि देखे ये जिस तरफ मामलात बढ़ रहे हैं, ऑलरेडी इस मुल्क में पिछले 1.25 साल से अदलिया की रिट खत्म कर दी गई है, लोगों को गिरफ्तार किया जाता है, एक मुकदमे से दूसरे में डाल दिया जाता है, दूसरे से तीसरे में निकलते हैं, चौथे में डाल देते हैं, कोई रिट नहीं है अदलिया की पिछले, और उसी चीज ने अदलिया को फ्रस्ट्रेट किया है जो जिस किस्म की अदलिया में मुदाखलत हो रही है। तो अब ये तो बराह रास्त पार्लियामान के जरिए पाकिस्तान की सबसे आला अदालत की फुल कोर्ट की रिट खत्म की जा रही है। ठीक है, तो ये बहुत ही नाजुक सूरत हाल है। और अगर देखें बांग्लादेश में क्या हुआ था, जब आपने वो तमाम एवेन्यूज हसीना वाजिद ने खत्म कर दिए जो अवाम के ग्रीवियंसिस को एड्रेस कर सकते थे, तो फिर अल्टीमेटली सड़कों पर मामला आया। तो यहां पर भी अगर पाकिस्तान की अदलिया, जिसकी अब रही बची खुची साख भी अगर आप खत्म कर देंगे कि ये नहीं कोई किरदार अदा कर सकती कहीं पर, तो फिर समझिए इस मुल्क में भी कहानी खत्म होगी। अच्छा, अब आप मुझे बताएं, क्या आपको लगता है कि बेंच की तश्कील इस केस में काफी इंपॉर्टेंट है, और चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा साहब को क्या उस बेंच का हिस्सा होना चाहिए जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मुतालिक है, और ये मामला ऑब्वियसली आईनी तरमीम से भी जुड़ा है, और वो दो जजेस साहिबान भी टू सम एक्सटेंट इसके बेनिफिशरी होंगे? मैं उन दो जजेस साहिबान की बात नहीं करूंगा, मैं बात करूंगा काजी फायज ईसा साहब की, क्या उनको इस बेंच में होना चाहिए? देखें, अब मैं ये तो नहीं कह सकता उनको होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, लेकिन ये एक इम्पोर्टेंट एस्पेक्ट आपके सामने रख देता हूँ कि ये सारी कानून साजी जो हुई है ये इनडायरेक्टली नजरसानी को रीओपन करवाने का तरीका भी हो सकता है। चीफ जस्टिस साहब कमेटी के सामने ये बात रख सकते हैं कि चूंकि 13 जजों ने सुनकर एक फैसला दिया है और उसके अगेंस्ट ये कानून साजी हुई है, तो लेट्स सीट अगेन 13 जज ही बैठते हैं, या फुल कोर्ट अभी वाली जो है, चूंकि ये इतना अहम मामला है कि अभी वाली जो फुल कोर्ट है जो कि हाँ दस्तियाब जजेस की, वो बिठा देते हैं उसमें, तो अडाग भी ठीक है, उसमें अडाग भी आ जाएंगे,
वो बिठा के इसको सुन लेते हैं, क्योंकि इंपॉर्टेंट मामला है। पार्लियामेंट के लिए मैसेज भी अच्छा जाना चाहिए कि हमने कोई ऐसा नहीं किया कि आपके खिलाफ पार्टी बने, तो वो ये राय भी रख सकते हैं। लेकिन दूसरी सिचुएशन ये भी हो सकती है कि चीफ जस्टिस साहब को शामिल करते हुए बाकी दो जजेस के जिस बेंच बनाते हैं आप हेड करें, साथ मुनीब साहब होंगे, मैं होंगे, मंसूर साहब के और सुने ना और कहें बाकी जस्टिस अतरम अल्लाह भी दस्तियाब है, आयशा मलिक भी आ रही है, तो हम एक बेंच बनाते हैं और बैठते हैं, तो फिर काजी साहब वहां पे उस बेंच को भी ऐड कर सकते हैं। देखिए इस तरह का प्रपोजल ना मखसूस स्टेशन पर एतराज नहीं करेगी, मैं बताऊं पीटीआई एतराज नहीं करेगी। इस तरह का प्रपोजल एक दफा आया था मखसूस स्टेशनों के केस में, जस्टिस मुनीब अख्तर ने आपको याद होगा ये प्रपोज किया था कि जस्टिस मंसूर अली शाह साहब की सरबराई में सीनियरिटी के असूल पे मद्देनजर रखते हुए सात रुकनी लार्जर बेंच बनाया जाना चाहिए, जिस पर चीफ जस्टिस काजी फैसल साहब ने मुखालफत की थी और उन्होंने फुल कोर्ट की बात की थी और उस वक्त जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने उनका साथ दिया था। अब की बार तो नजर यह आ रहा है कि जस्टिस मंसूर अली शाह साहब भी शायद काजी फैसल साहब का साथ न दें। जो गुज़िश्ता रोज़ हुआ, अब कमिंग टू दैट सर, गुज़िश्ता रोज़ जो मिनट्स ऑफ द मीटिंग एक दफ़ा फिर जारी हुए हैं और जो इख्तलाफ़ राय है, अब जज साहिबान अगर चाहते तो वो ना भी जारी करते, मगर वो जो जारी किए गए हैं मिनट्स ऑफ द मीटिंग दोबारा, उससे ये तासर शायद देने की कोशिश की जा रही है कि सब अच्छा नहीं है और उस चीज को पब्लिक जानबूझकर किया जा रहा है। देखें इसमें जो है ना कसूर उसी शख्स का होगा जिसने ये सारे इंटरनल जो मामला होते हैं ना कोर्ट के, उसको पब्लिक डोमेन में रखना शुरू किया है कि ये मीटिंग मिनट्स बाहर आ जाना, फिर डिस्कशन होना, फिर उसे क्रिटिसाइज होना कि फलां जज ये केस क्यों नहीं लगाना चाहता था, फलां क्यों नहीं, फिर दो जजेस कहते हैं जी हमारा मौकफ ठीक से नहीं किया, इसमें तरमीम करो। देखने वाली बात यह है कि क्या जो पहले मीटिंग मिनट्स जारी हुए थे वो तीनों जजेस से साइन करवा के दिखाकर हुए थे या नहीं हुए थे, और उसके बाद अगर पब्लिक प्रेशर से फिर उसमें तरमीम की जा रही है तो वो भी गलत है कि जी आप अपना मौकफ आप बताते फिरेंगे। केस लगाए ना यार, केस इंपॉर्टेंट तो वो है कि अर्शद शरीफ शहीद का केस लगना चाहिए और वो डिसाइड होना चाहिए, वो केस अगर नहीं लग रहा। हाँ वो केस लग नहीं रहा और खाली हम रोज ये पढ़े जी कि आपने मीटिंग में क्या कहा था, फलाने क्या कहा था और उसमें आप तरमीम हो रही है, आप ये हो रहा है, ये सारे इंटरनल मामलात हैं जो अंदर ही रहने चाहिए थे। बहरहाल ये पब्लिक डोमेन में जब जा रहे हैं ना तो फिर जो आम लोगों का जी अल्लाह दिता का यहाँ केस लगे ना, वो कहेगा यार केड़ी सुप्रीम कोर्ट में केस लगा के बैठा हुआ है, ठीक है। हालांकि आम लोगों के केसेस में अमूमन हमने ये क्लैरिफाई करना जरूरी है लोगों के लिए, हमने कभी आम लोगों के केसेस में सुप्रीम कोर्ट में कम से कम ऐसा ऑब्जर्व नहीं किया कि किसी के साथ ना कोई बहुत ज्यादती हो रही है या ऐसा मामला है, उनके केस चलते हैं। लेकिन अब उनका ट्रस्ट जो है ना वो बहरहाल उसके ऊपर एक क्वेश्चन मार्क लगता जा रहा है, क्योंकि इंटरनल पॉलिटिक्स अगर इतनी ज्यादा पब्लिक डोमेन में जाएगी, या तो एक सेट प्रिंसिपल हो कि हर मीटिंग मिनट्स पब्लिक होंगे, सिर्फ उस दिन पब्लिक होना के जिसे नून लीग की नजरसानी की दरखास्त पे क्या डिबेट हुई उसको फिर पब्लिक कर देना, ये असल सवाल, ठीक है, सिर्फ उस दिन पब्लिक कर देना कि अर्शद शरीफ शहीद के इसमें किसने क्या मुखालफत की, उस मीटिंग मिनट्स को पब्लिक कर देना, रूल्स बना ले कि हर मीटिंग मिनट्स जो है ना पब्लिक होंगे या उसकी भी लाइव ट्रांसमिशन होगी मीटिंग में क्या चल रहा है। बेसिकली तो बात यह है ना कि वो कड़वा कड़वा थू थू मीठा मीठा आप जो एक मुहावरा है कि आप अपनी मर्जी का सच लोगों को बताएं। अब यहाँ पर भी हम यही देख रहे हैं, बदकिस्मती के साथ आपने बड़ा राइटली ये पॉइंट आउट किया सोहेल रशीद साहब ने कि जो मिनट्स ऑफ द मीटिंग है हम देख रहे हैं, जस्टिस इजाजुल अहसन साहब का दिसंबर में जो लिखे गए खतूत हैं उसके बाद से मिनट्स ऑफ द मीटिंग जारी नहीं किए गए, कि एलामिया चार सत्रों पर मुश्तमिल जारी कर दिया जाता है जिसमें मेंशन भी नहीं होता कौन सा केस है। अब अचानक से जब रिव्यू वाला मामला आता है और उसमें आपने इख्तिलाफी नोट भी लिखना होता है, आप उसके मिनट्स जारी करवा देते हैं और फिर दूसरा एक इजलास होता है जिसमें बज़ाहिर ये तासर मिलता है उन मिनट से कि अर्शद शरीफ केस पर समात से गुरेज किया है जस्टिस मंसूर ने और जस्टिस मुनीब अख्तर ने, तो इनके मिनट्स जारी कर दिए जाते हैं। तो क्या आप खुद नहीं समझते कि ये भी एक वजह है और शायद जस्टिस काजी फैज इस आपका जो माजी है वो शायद अब उनको हांट कर रहा है। देखें आपको एक चीज, चेयरमैन नैब जो थे ना जावेद इकबाल, वो कहा करते थे कि मैं फेस नहीं केस देखता हूँ, तो काजी साहब कम अज कम फेस और केस दोनों देख रहे हैं कि इमरान खान का फेस आ जाए तो वो नैब की हियरिंग की बरह रास्त नशियात रुकवा देते हैं, ठीक है, और अगर नून लीग का केस आ जाए तो उसके वो मिनट्स ऑफ मीटिंग भी जारी करवाते हैं, क्योंकि जारी बात है हमारे जो नून लीग के सपोर्टरान हैं, चाहे वो हमारे अंदर सहाफ़ी कम्युनिटी में है या बाहर आम उनके वर्कर हैं, उनको मवाद चाहिए होता है, वो आजकल बेचारे काफ़ी ज़्यादा डिसअपॉइंटेड हैं जो कुछ चल रहा है, तो फिर उनको मवाद देना होता है ऐसा लगता है। जस्टिस आयशा मलिक के बारे में मेंशन कर देना नोट में, जस्टिस अतरमिल्ला के बारे में लिख देना मिनट्स ऑफ मीटिंग में, जिनमें तासुर दे जाए कि जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर कोई मिलकर कुछ कर रहे हैं, इस किस्म के तासुर जिसमें जाते हुए ऐसे मिनट्स ऑफ मीटिंग जारी होना, ये सारा कुछ को इंसिडेंस नहीं है, ये सारा कुछ सोचा समझा है, स्ट्रेटजाइज करके होता है और फिर उसका इम्पेक्ट आपको नज़र भी आता है।
कि बाहर पर किस किस्म के ट्वीट्स होते हैं, किस किस्म के वीलॉग्स होते हैं, और वो फिर ये एक, मैं नहीं समझता कि ये कोइंसिडेंस है सब कुछ, तो ठीक है हो रहा है। लेकिन मेरे लिए अफसोसनाक बात ये है कि अदील पॉलिटिक्स दोनों साइड पे हो रही है। हाँ, आप ये नहीं कह सकते कि जिसे कहते हैं सुहेल रशीद तो कार्ड्स खेल रहा है लेकिन असद अली तूर पॉलिटिक्स नहीं कर रहा, पॉलिटिक्स सब कर रहे हैं यहाँ पे, ठीक है। और यही सबसे अफसोसनाक पहलू है कि हमारी अदलिया का ये सबसे बड़ा जो इदारा है, सबसे सुप्रीम जो अदालत है, वो जजेस और इसमें बैठी शख्सियात के मुफादात और एजेंडाज की शिकार हो रही है। और इससे आप खुद सोच सकते हैं कि जब अदालत की साख ख़त्म हो रही है तो आम आदमी का क्या रह जाएगा, चाहे उसको इंसाफ मिल भी रहा होगा लेकिन ओवरऑल उसका पाकिस्तान के निज़ाम इंसाफ के बारे में क्या एक इम्प्रेशन होगा। और ये इम्प्रेशन सिर्फ आम आदमी का नहीं, बैनुल अक्वामी तौर पर भी क्या होगा हमारी अदलिया के बारे में। कल कोई इस मुल्क में क्यों हमारी अदालतों के फैसलों पर ट्रस्ट करेगा जब उनको पता होगा कि ये फैसले मैनिपुलेट हो सकते हैं। आलमी अदालत इंसाफ में क्या आपको लगता है कि पाकिस्तान के फैसले कोर्ट होने के काबिल होंगे? कल आप जस्टिस वकार सेठ का फैसला तो लेके चले गए कुलभूषण जाधव के केस में, लेकिन उस फैसले के साथ अपने मुल्क के अंदर क्या किया? तो जहां पर वकार सेठ साहब को आप मुल्क के अंदर एक रिटॉर्टेड मैन डिक्लेयर कर रहे हैं, इनके दिमागी तवाजुन ठीक नहीं है। डीजीएसपीआर और प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे आसिफ गफूर साहब मसरूफ, तो जब आपका ये हालत हो वहां पर आप फिर क्या इस अदलिया की साख रहेगी, क्या रह गया पीछे? आप मुझे ये बताएं लास्टली वे फॉरवर्ड क्या है, पहले आप मुझे बता दें इसका हल क्या है। जो अब एक हम अनसर्टेनिटी तो देख रहे हैं, इख्तिलाफ राय खुलकर सामने आ रहा है, अब धड़ेबाजी भी बाकायदा तौर पे शुरू हो चुकी है। और इन्होंने जो बात कही है बिल्कुल दुरुस्त कही है कि आग तो दोनों तरफ बराबर लगी है, सियासत एक तरफ से नहीं हो रही। हम यहाँ पर आकर ये कह दें कि जस्टिस मंसूर अली शाह और जस्टिस मुनीब अख्तर तो आउट ऑफ देयर गुड हार्ट्स या आइन और कानून पर अमल पैरा हुए हैं, बिल्कुल होंगे, लेकिन सियासत का आंसर वहाँ पर भी नजर आता है। जिस तरह हम जस्टिस काजी फैसल साहब को मुर्दे इल्जाम ठहरा रहे हैं, तो आप क्या समझते हैं इस मैस से निकलने का अब क्या तरीका कार है, क्या होना चाहिए कि ये जो अब सुप्रीम कोर्ट में हालात हमें नजर आ रहे हैं ये बेहतरी की तरफ जाएंगे या नहीं जाएंगे? जजेस को ना दोबारा एक दफा अपने आप को मीडिया से, सोशल मीडिया से दूर करके ना एज जज सोचने की जरूरत है। वो ना अपना ख्याल करें कि एक जज जो है ना कोई बहुत सोशल आदमी नहीं होता, और ज्यादा दूर की बात नहीं है, 5-7 साल पहले जब हम कोर्ट रिपोर्टिंग करते थे तो जजेस कम से कम अदालत में ये तासुर जरूर दिया जाते थे कि ना उन्होंने टीवी देखा हुआ है, ना उन्होंने मीडिया देखा हुआ है, ना उन्हें कुछ पता है। वो पूछते थे अच्छा नहीं किसने ये कहा, ताकि एक इंसाफ हो सके। आप ओपन कोर्ट में होता है जी अच्छा फलाने ये कहा, फलाने ये कहा, फलाने ये कहा, तो उसके ऊपर जब आप चीजों का असर ले रहे हैं तो वो फिर रिफ्लेक्ट होंगे। दूसरी चीज फलाना रिपोर्टर के इख्तलाफ राय जजेस का अगर बेंच में बैठने के बाद कानूनी पॉइंट्स के ऊपर है ना तो वो हुसन होता है, इसलिए ज्यादा जजेस होते हैं, एक से ज्यादा जजेस बैठाए इसलिए जाते हैं इख्तलाफ राय आए। लेकिन इख्तलाफ राय अगर चीज़ों को मैनिपुलेट करने से मुतल्लिक हो और जो इंटरनल अरेंजमेंट्स होती हैं सुप्रीम कोर्ट की दारा जाती वो पब्लिक डोमेन में फेंकने के लिए हों, एक दूसरे को नीचे दिखाने का हो, तो उसका नुकसान अदलिया को होगा, ना सिर्फ सुप्रीम कोर्ट को, पूरी अदलिया को होगा। लोग कहेंगे यार ये जजेज हैं, ये जज लगे हुए हैं, ये जजों को पीछे हटना है। हम आप असद तूर साहब जो भी तबसरा कर रहे हैं, मैं कई बार ये कह चुका हूँ, उन्होंने हमारा काम है, हमारा काम है चीज़ों को देखना, रिपोर्ट करना, एनालाइज भी करना। हो सकता है 5 साल बाद हम किसी एक चीज के ऊपर राय बदल लें, हो सकता है ना, हम कहें यार नहीं ये चीज तब गलत थी, तो हमारी पास तो अजाला है, हम डिक्लेयर कर देंगे गलत थी, नहीं हम तो कह देंगे हमारे पास अजाला है ना कि अच्छा नहीं यार हम गलत थे, ठीक है। आप बतौर जज अगर हमारी राय के असर में आके फैसला दे चुके हुए तो उसका अजाला नामुमकिन है, इसलिए आपको सोशल मीडिया से दूर रहना है, आप हमारे ब्लॉग के ऑडियंस नहीं है। नहीं वो सुनते भी नहीं होंगे सर, देखिए हाँ थंबनेल तक शिकायत करते हैं कि जो होता है अंदर वो चीज नहीं होती, तो सुनते नहीं है। आप हमें डराए नहीं सर। अच्छा तुल साहब आप मुझे बताएं लास्टली कि किस तरह इस मसले को हल किया जा सकता है, या जो इस वक्त हो रही है सुप्रीम कोर्ट में एक माजराई हम देख रहे हैं जो कि मैं तो नेक शगुन कतन नहीं समझूंगा। ओवरऑल अभी बात हो रही थी मेरी यहाँ पर एक दो सीनियर वकला से भी, तो वो भी ये बात कर रहे थे कि जो अवाम का मिसट्रस्ट है, अभी सोहेल साहब ने भी बात की है, वो बड़ा खतरनाक है। जब अवाम ही इदारों पर एतमाद खो दें उसके बाद फिर इदारों की जो साख है वो उसको बहाल करना मुश्किल हो जाता है। और अब बज़ाहिर नज़र यही आ रहा है कि हमारी अदलिया भी उसी डगर पर चल रही है, वो कि इसका एक बहुत बड़ा नुकसान जो अदालती साख को हुआ है वो चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा साहब के भी मौजूदगी में हुआ है, जो उन्होंने 6 जजेस के खत के ऊपर जिस तरह का एक रद्द अमल दिया है, शायद वो एक मौका था जो उन्होंने गंवा दिया है। अब आप क्या देखते हैं वे फॉरवर्ड क्या है, क्या एक्सटेंशन वे फॉरवर्ड है या जो एक्सटेंशन है उसका ना होना वे फॉरवर्ड?
देखें, एक तो बात यह है कि एक्सटेंशन क्यों हो, हम तो डे वन से एक्सटेंशन की मुखालफत करते हैं, चाहे वो आर्मी चीफ की हो, चाहे वो DGISI की हो और चाहे वो चीफ जस्टिस की हो। क्यों हो एक्सटेंशन भाई? क्या पाकिस्तान के जो ये इदारे हैं ये बांझ हैं कि एक ही जो पैदा हुआ है वही चला सकता है, कोई और नहीं चला सकता? क्या हो गया यार, क्यों हम इंडिविजुअल्स पे जाते हैं, हम निज़ाम और इदारों पर क्यों नहीं जाते? निज़ाम और इदारे मुल्क चलाते हैं, इंडिविजुअल्स नहीं चलाते। जहाँ पर भी इंडिविजुअल्स मसीहा बन जाए वो तबाह हो जाती हैं वो माशरे, और ये मुल्क इसीलिए तबाह हुआ है। यहाँ पर 75 साल में कितने आर्मी चीफ्स आए हैं और कितने प्राइम मिनिस्टर आए हैं आप गिनने? हर दौर के बाद कुछ जानता भी नहीं है वही ना, तो बाप फिर ये देखे ना, और लेकिन जब वो बैठे होते हैं तो जाने की बातें जाने दो हो रहा होता है, ठीक है, वो थैंक यू के ट्रेंड चल रहे होते हैं। तो खुदा का खौफ करें, घर जाएं, अपना टेन्योर पूरा करें, घर जाएं, हमारी जान छोड़ें। हमारे मतलब हमने क्या आप लोगों को ठेका उठाया हुआ है? आपको हम अपने टैक्स से तनख्वाहें देते रहेंगे, आप अपने घर रेनोवेट करवाते रहेंगे, उनको लग्जरियस बनवाते रहेंगे सरकार के पैसे से, और फिर आपका वो घर छोड़ने को दिल नहीं करता होगा, ये आपके हालत होंगे? रहम करें यार हमारे ऊपर, आने दें जिसने आना है, हमने आपको भुगत लिया, हम उसको भी भुगत लेंगे अगर वो आप जैसा निकला तो, लेकिन आप मेहरबानी करें हमारे पे। चले, बहरहाल नाज़रीन आपने सुना सोहेल रशीद साहब को, असद अली तूर साहब को, बुनियादी चीज़ यही है कि जजेस को, अदलिया को अपना कथारसिस करना होगा, देखना होगा कि उनसे कहां पर गलतियां हुई हैं, उन गलतियों को अगर वो ठीक नहीं कर सकते तो कम अज़ कम दोहराना तो उनको बंद कर दें। और ये जो एक तासुर कायम हो रहा है अदलिया के अंदर धड़ेबाजी का, ये इंतहाई ख़तरनाक है, इसको ज़ायल करने की भी ज़रूरत है। आज की इस वीडियो से इतना ही, मुझे सोहेल रशीद साहब को और असद अली तूर साहब को इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।